हाँ जी, 100 रुपये किलो मूंगफली, 50 रुपये किलो गुड़, टोटल हुआ 150 रुपये। तो 150 की बजाय अगर आपको 125 यानी 125 रुपये किलो दोनों चीज़ मिक्स करी हुई मिल जाए तो बुराई क्या है। तो स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में, और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसी मिक्सचर की, यानी गज्जक की, गुड़ की पट्टी कह सकते हैं, चिक्की कुछ भी कह सकते हैं, मिक्स, क्योंकि दिल्ली एनसीआर में हम सब जगह के लोग, तो मैं हरियाणा से बिलोंग करता हूँ तो हमारे यहाँ तो इसको गज्जक बोलते हैं। अभी जो पैकेजिंग आप देख रहे हो ये 4 किलो की पैकेजिंग है, और इस पे कुछ प्रोडक्ट जिस कंपनी ने बनाए हैं वो देख सकते हैं। अगर मैं इंग्रेडिएंट्स की बात करूं तो यहाँ पे कुछ साफ साफ लिखे हुए हैं, लेकिन ये जो पर्टिकुलर पैकेजिंग में है ना उसका नहीं है, वो सब जो प्रोडक्ट बनाती है मतलब गज्जक टाइप के उनकी है। तो रेवड़ी भी बनाती होगी, ये जो आप फोटो देख के समझ सकते हैं, क्योंकि सब एरिया में अलग अलग नाम से बोला जाता है। एक अच्छी चीज़ यहाँ पे देखिए, लिखा हुआ साफ साफ बेस्ट बिफोर 3 मंथ्स ऑफ पैकेजिंग, बट पैकेजिंग डेट कहीं मेंशन नहीं है इस बॉक्स पे। तो जो मोस्टली जो 4-5 किलो वाले बॉक्सेस मिलते हैं वो रिटेल के लिए ही मिलते हैं। आपने रेडी वगैरह पे देखा होगा जो सर्दियों में बेच रहे होते हैं, उन्हीं के लिए होते हैं। ये घर पे तो कोई नहीं खरीदता, लेकिन हम इसको घर पे खरीदते हैं। चारों तरफ से मैं घुमा के भी दिखा देता हूँ, कहीं पे कोई मैन्युफैक्चरिंग या कुछ नहीं होता, लोकल प्रोडक्शन होता है इनका, आसपास ही होता है। और बठिंडा अब मैं नोएडा में रहता हूँ अभी, तो यहाँ पे इनको बठिंडा गज्जक के नाम जाना जाता है। और ये जो पैकेजिंग है मैंने जैसे कि पहले बताया 4 किलो की है, और ये इसकी कॉस्ट जो मेरे को पड़ी वो 500 रुपये किलो, 500 रुपये की इसकी कॉस्टिंग है। तो मतलब लगभग 125 रुपये किलो जो है आपको ये पड़ने वाली है। और ओपन कर लेते हैं। ऐसी कुछ पैकेजिंग आप देखेंगे, जो ये प्लास्टिक का एक रैप होता है ऊपर, तो यहाँ से ये वाले जो पार्ट देख रहे हो ना ये गायब हो चुके हैं। ये गायब मेरे वीडियो बनाने से पहले ही हो गए हैं, मतलब किसी और ने गायब नहीं किया, ममता ने गायब कर दिए। वो आज कॉलेज जा रही थी, मेरी छुट्टी थी, बट ये सुबह ही यहाँ से निकाल के उसने गायब कर दिए। तो चलिए मैं भी निकाल लेता हूँ। मतलब हम कोशिश करते हैं इसको यहीं पर रखें, और एक प्लास्टिक कंटेनर जो एयर टाइट होता है उसमें कुछ पीसेस निकाल के इसको स्टोर कर लेते हैं, उसको कंज्यूम करते हैं। तो भैया हमारा तो सर्दियों में ऐसे 2 पैकेट आ जाते हैं, और आई थिंक कि गिफ्ट करने के लिए भी ये सबसे बेस्ट चीज़ है। आसपास अगर अपने दोस्तों को आप कुछ गिफ्ट करना चाहते हो खाने पीने का, तो सर्दियों के लिए गजब की चीज़ है। डिस्क्रिप्शन में मैं गुड़ और जो पीनट है मूंगफली दोनों के फ़ायदे लिख दिए हैं, आप उसको भी पढ़ सकते हो। बड़ी ही काम की चीज़ है ये। और पैकेजिंग में कुछ ऐसा मिलेगी, ये नॉर्मली जो बाहर आप रेडी वगैरह पे खरीदोगे ना, यही वाली गज्जक जो इतना सा पीस आपको 10 से 15 रुपये का मिलता है, या वहाँ पे आपको ये शायद 200 रुपये किलो मिलती है, जबकि एक्चुअल इसकी कॉस्ट जो होती है 100 से 125 रुपये किलो होती है। थोड़ा सा बार्गेनिंग करेंगे तो हो सकता है आप हमसे भी सस्ते ले आएँ, या फिर जहाँ बड़ी मार्केट हो, जहाँ पे ये रिटेल में ज़्यादा अवेलेबल हो, वहाँ पे और भी सस्ती मिल सकती है। तो दोस्तों सर्दियाँ अभी गई नहीं है, जनवरी चल रहा है अभी, तो आपको मैं रिकमेंड करूँगा कि भैया दबा के पे लिए, बहुत अच्छी चीज़ है ये, और अपने दोस्तों को भी खिलाइए। और कुछ बाहर के मीठे की भी जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आपके घर में हो। अब ये देखिए कितनी सॉफ्ट होती है। तो डिपेंड करता है जहाँ से आप खरीद रहे हैं ना, तो उसी शॉप से बार बार लेते रहें, ताकि आप उनको फीडबैक देके या फिर आप चख के टेस्ट करके ही लाएं, क्योंकि गुड़ की जो वैरायटी होगी ना उस पर डिपेंड करता है पूरा टेस्ट के साइज़ का। तो भैया गुड़ अच्छा होगा तो इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि मूंगफली में तो ज़्यादा वेरी नहीं होता है। और हाँ दोस्तों, आपसे भी मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप भारत के किसी और कोने से इस वीडियो को देख रहे हो ना, तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपके एरिया में इसको क्या बोलते हैं। कि मतलब हर एरिया का अपना अपना नाम होता है। तो यहाँ भैया गज्जक बोली जाती है, तो आपके यहाँ क्या बोली जाती है। और हाँ, फ़ायदे पढ़ना ना भूलना, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिए कुछ उठा के गूगल से। थैंक यू दोस्तों वीडियो को देखने के लिए।